तो आज है मेरे पास माचिस का डिब्बी और इसमें से हम निकालेंगे एक तिल और आपको दिखाने वाले हैं इसको जलाकर कुछ इस तरीके से। लेकिन इसे देखने में मज़ा नहीं आता, ये छोटा सा है, लेकिन हम करेंगे कुछ अलग और इससे बड़ा और धमाकेदार। तो चलिए, तो मेरे पास है एक स्प्रे जो कोई भी कंपनी का हो सकता है, लेकिन आप लोग ट्राई मत करना। तो और ये है माचिस और इसे हम जलाएंगे और कुछ लोग समझ भी गए हैं क्या करने वाले हैं, तो कुछ इस तरीके से जलाते हैं। तो इसे थोड़ा सा बढ़ने देते हैं, फिर हम इस पर एक स्प्रे को मारेंगे। तो ये है ना बड़ा बहुत मज़ेदार, और ये भारी बहुत भयंकर तरीके से आवाज़ भी करता है।